तो दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आप सभी को सनी टीवी पाने वाले से कुछ रीट जगत की ऐसी है के काश के रियर लाइफ लब पार्टनर से मिलवाने वाले हैं जो की साइद ही आप सभी जानते होंगे और जानना चाहते हैं तो हमारे वीडियो के साथ अंत बने रहेगा तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की तरह पर सबसे पहले बात कर लेते हैं नंबर फर्ष संदीप कपूर जो की सीरियल में धावल का किड़ार निभा रहे हैं और इनके लॉप पार्टनर की बात की जए तो इनकी पतिं़मा नाम अर्चना कपूर है नमबर टू तुसार कॉले जो कि इस इनमें जीगर का किरदार निभा रहे हैं और इनके लव पार्टनर की बात की जाए तो यह भी रियल लाइफ में सिंगल हैं नमबर तीन भूमी का छेड़ा जो कि एसिल में रूपा किरदार निभा रही है और इनके लॉप पाटनर की बात की जाए तो इनके पती का नाम दंदीस महता है नमबर चार सौरव गुंबर जो किसिल में रौनक का किरदार निभा रहे हैं और इनके लॉब पार्टनर की बात की जाए तो यह भी रियल लाइफ में सिंगल हैं नमबर पांच धर्मेज ब्यास जो केसिल में हेम राज का किरदार निभा रहे हैं और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाए तो इनकी पत्नी का नाम सुर्भी ब्यास है नमबर चोजारा कबीर जो केसिल में किंजल का किरदार निभा रही है और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाए तो यह भी रियल लाइफ में सिंगल है नमबर साथ सेजल साह जो केसल मामी का किरदार निभा रही है और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाये तो इनके पती का नाम मूनी जहा है नमबर आठ मीत जोसी जो कि इसल मीतेश का किर्दार निभा रहे हैं और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाए तो यह भी रियल लाइफ में सिंगल है नमबर नव अनुकमा सुलंकी जो की इसल में नैनी का किरदार निभा रही है और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाए तो इसल में नरेन का किरदार निभा रही है नमबर तेरा अमीरा देवस्थले जो की इसल में नंदिनी का किरदार निभा रही है नमबर तेरा खुसी राजपूत जो की इसल में नरेन की मा का किरदार निभा रही है और इनके लाव पार्टनर की बात की जाए तो इनके पती ये रही नॉमबर चौदर नीदी भावसार जो कि इसे लिए भी साखा किरदार निभा रही है और इनके लाव पार्टनर की बात की जाए तो इभी रियल लाइफ में सिंगल है नमबर 15 मौसम दूबे जो की इसले बीनित का किरदार निभा रहे हैं और इनके लॉप पार्टनर की बात की जाए तो भी रियल लाइफ में सिंगल है तो अब आप सभी क्या क्या कहना और आपको इस रियल कैसा लगता है अपनी राइचे कमेंट बॉक्स में बताएगा साथिक और आपको मारा वीडियो पसंदाएगा तुसे लाइक करें शेयर चैनल को सब्सक्राइब करना भूलिएगा धन्याबाद